हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल एजुकेशनल स्टोरेज। आज हम जानेंगे फोनिक साउंड ऑफ ई आई ओ यू। मतलब हम लोगों ने ए ई के तो पहले ही पढ़ लिए थे, बट आज हम लोग जानेंगे आई ओ यू, ओनली ये 3 साउंड्स के बारे में। तो आइए चलिए अपने वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, देखते हैं कि आज हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे। पहले हम लोग क्या पढ़ेंगे, आई साउंड वर्ड। क्या होगा, आई एन इन, आई डबल एल एल, आई टी इट, आई पी इप, आई एन इन, आई एल एल, आई टी इट, आई पी इप। इसको हम लोग ऐसे पढ़ेंगे। फिर हम लोग उसके एग्जांपल्स देख लेते हैं। पी आई एन क्या पढ़ेंगे, पी सेज प, प्लस आई एन को हम लोग क्या पढ़ रहे थे, इन। आई एन को हम लोग क्या पढ़ रहे थे, इन। प प्लस इन क्या हो गया, प प्लस इन, पिन। फिर नेक्स्ट देख लेते हैं अपना के आई डबल एल। तो क्या होगा, के से क, आई डबल एल को हम लोग क्या पढ़ते हैं, इल। क प्लस इल क्या हो गया, किल। फिर हम लोग थर्ड देखते हैं अपना, क्या होता है, एस आई टी। इसको क्या पढ़ेंगे हम लोग, एस से स, आई टी को हम लोग पढ़ते हैं इट। स इट क्या हो गया, सिट। तो यही देख लीजिए, इसको क्या पढ़ेंगे, टी आई पी। क्या लिखा है, टी आई पी। टी से क्या होता है, ट। आई पी को हम लोग क्या पढ़ते हैं, इप। ट प्लस इप, इसको क्या पढ़ेंगे, टिप। जिसको भी ये नहीं समझ में आ रहा हो कि टी सेज क्या होता है, के सेज क्या होता है, पी सेज क्या होता है, ये लोग कैसे बता रहे हैं, तो हमने अपनी पिछली वीडियो में दिया है कि कैसे हम लोग किसको साउंड करते हैं। व्हाट सेज दैट मतलब किसको हम क्या पढ़ते हैं। तो हमने डिस्क्रिप्शन में अपना लिंक दे दिया है, आपको आप चाहे तो मेरी पिछली वीडियो चेक कर सकते हैं। आगे बढ़ाते हैं, हम लोग क्या पढ़ेंगे, ओ साउंड वर्ड। कौन से पढ़ेंगे, ओ साउंड वर्ड। ओ साउंड वर्ड में क्या है, ओ बी। ओ बी को क्या पढ़ेंगे, ऑब। ओ जी को क्या पढ़ेंगे, ऑग। ओ पी को ऑब, ओ टी को ऑट, ओ बी ऑब, ओ जी ऑग, ओ पी ऑब, ओ टी ऑट। चलिए देखते हैं, इसको चेक कर लेते हैं कैसे हम लोग साउंड करेंगे इसको। बी ओ बी, बी ओ बी, इसको हम लोग कैसे पढ़ेंगे, बी से क्या होता है, ब। ओ बी को हम लोग क्या पढ़ते हैं, ऑब। ब ऑब क्या हो गया, ब ऑब। बॉब क्या हो गया, ब प्लस ऑब, बॉब। सेकंड देखते हैं, बी ओ जी। ओ जी को हम लोग क्या पढ़ते हैं, ऑग। बी से ब, ओ जी को ऑग, ब प्लस ऑग, बॉग। नेक्स्ट देखते हैं, एल ओ पी। इसको हम लोग क्या पढ़ेंगे, एल से ल, ओ पी को ऑप। चेक करिए, ओ पी को क्या पढ़ते हैं, ऑप। ल प्लस ऑप क्या हो गया, लॉप। आर ओ टी को हम लोग क्या पढ़ेंगे, आर से क्या होता है, र। ओ टी को हम लोग पढ़ते हैं ऑट, र ऑट, र ऑट क्या हो गया, रॉट। कैसे पढ़ेंगे, र ऑट रॉट। नेक्स्ट देखते हैं हम, कौन सा साउंड है हमारा, यू साउंड वर्ड। कौन सा साउंड है, यू साउंड वर्ड। चलिए इसको देख लेते हैं कैसे पढ़ते हैं हम लोग। यू बी, इसको हम लोग क्या पढ़ेंगे, अ ब। यू बी को क्या पढ़ेंगे, अब। यू डी को क्या पढ़ेंगे, अड। यू जी को अग, यू एम को अम, यू एन को अन, यू पी को अप, यू टी को अट। चलिए इसके एग्जाम्पल्स भी देख लेते हैं। सी यू बी, ये किस पर है, यू बी, अब पर। सी यू बी, सी से क्या होता है, क। यू बी को हम लोग क्या पढ़ते हैं, अब। क प्लस अब, इसको क्या पढ़ेंगे, कब। क प्लस अब को क्या पढ़ेंगे, कब। आइए नेक्स्ट चेक करते हैं, एन से क्या होता है, न। यू टू को क्या पढ़ते हैं, अड। न प्लस अड, न प्लस अड क्या हो गया, नड। आइए नेक्स्ट चेक करते हैं, एम यू जी।
एम यू जी को क्या पढ़ेंगे, एम से होता है हमारा म, यू जी को क्या पढ़ते हैं, अग, म प्लस अग, म प्लस अग क्या पढ़ेंगे, मग। नेक्स्ट देखते हैं एच यू एम, एच यू एम को हम लोग क्या पढ़ेंगे, एस से क्या होता है ह, यू एम को हम लोग क्या पढ़ते हैं, एम, ह प्लस एम क्या हो गया, ह प्लस क्या हो गया, हम, क्या हो गया, हम। आगे देखते हैं आर यू एन, आर यू एन, आर से क्या होता है र, यू एन को हम लोग क्या पढ़ते हैं, यू एन को अन, र प्लस अन, र प्लस एन क्या हो गया, रन, र प्लस एन क्या हो गया, रन। आइए नेक्स्ट चेक करते हैं टी यू पी, टी यू पी, टी यू के हम लोग क्या पढ़ेंगे, टी से ट, यू पी को अप, ट प्लस अप क्या हो गया, टप, ट प्लस एप, टप। तो फ्रेंड्स मैंने सिर्फ इस वीडियो में इम्पॉर्टेंट चीज़ें बताई हैं कि आप किस तरह से पढ़ें। मैंने इसमें कुछ भी मतलब एक्स्ट्रा नहीं रखा है क्योंकि आप लोगों को पढ़ने में दिक्कत होती है, इसलिए मैंने थोड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें बता दी हैं आपको। अगर आपको मेरा चैनल या मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो आप उसको लाइक शेयर एंड कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है, और पास में रखे उस बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू फ्रेंड्स।